नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर आर बी दीक्षित अपने यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अगर आपको सूखी खांसी है, खासकर एक्यूट केसेज में, तो सूखी हिलने डुलने से बढ़ जा रहा हो, या खाना खाने के बाद आपको सूखी खांसी आ रही है, या गर्म हवा या गर्म घर में पहुँचने पर आपको सूखी खांसी आ रही है, तो सिर्फ आपको एक दवा बताऊँगा जिसको आप लेने से आपकी सूखी खांसी में आराम मिलेगा। मेडिसिन का नाम है, आप ध्यान से सुनिए, मेडिसिन का नाम है ब्रायनिया 30। इसको आप 5 बजे सुबह, दोपहर और शाम, इसको 15 दिन तक आप लेते हैं तो देखेंगे आपकी सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। धन्यवाद दोस्तों।